हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। आज के सेशन में हम एसएससी स्टेनोग्राफर 2022 एग्जामिनेशन के बारे में बात करेंगे। टीयर वन की आंसर की रिलीज हो चुकी है, हमें ये पता चल चुका है कितने लोगों ने फॉर्म भरा था, कितने लोगों ने पेपर दिया, एक्सपेक्टेड वैकेंसीज के बारे में आइडिया है। बट एक्चुअल में वैकेंसीज कितनी होगी, हो सकता है वो कहीं ज़्यादा आ जाए, तो चीज़ें बदल जाएंगी, एनालिसिस फिर उस हिसाब से कट ऑफ कम चली जाएगी। या फिर अगर मैं बात करूँ, जो भी यहाँ पे मैं कट ऑफ बता रहा हूँ, देयर मल्टीपल फैक्टर्स दैट कैन चेंज इन फ्यूचर। तो इस पे बेस्ड कोई मेजर डिसीजन मत लेना, एक रफ आइडिया के लिए समझ लेना, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ टीयर वन की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है। बट टीयर वन की कट ऑफ अगर आप बाउंड्री पे क्लियर कर रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप फाइनल सिलेक्शन तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। फाइनल कट ऑफ जो आती है वो टीयर वन की कट ऑफ से कहीं ज़्यादा होती है, राइट। तो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कि फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है सिलेक्शन के लिए, ठीक है। जिन लोगों को डेफिनेटली, जिसके अगर इतने नंबर बढ़ रहे हैं तो डेफिनेटली स्किल टेस्ट की प्रिपेयर करनी चाहिए, उन लोगों के बारे में बताऊंगा। बाकी लोगों के जिनको उससे थोड़े कम है तो उन वो भी अपनी तैयारी ना छोड़ें, ठीक है, अगर वो स्टेनोग्राफर एग्जाम को ही लेके चल रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो फ्यूचर में बदल जाएंगी, एनालिसिस गलत भी हो जाता है, हो सकता है। तो इसे एक अपने आइडिया के लिए रखें, ठीक है। इस पे बेस्ड कोई भी मेजर डिसीजन ना लें। तो शुरू करते हैं, ठीक है। आई हैव गिवन माई 100% और बहुत जल्दी एनालिसिस स्टेनोग्राफर का मैं दे रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता आप लोग वेट करें, क्योंकि स्किल टेस्ट की डेट्स भी आपकी ऑलरेडी आ चुकी हैं। फरवरी में आपका स्किल टेस्ट कराया जाएगा। स्टेनोग्राफर की सारी पीडीएफ 6 शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, वो टेलीग्राम चैनल पे मैंने डाल दी है। मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको कैसी पीडीएफ्स हैं। जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, आप देखेंगे एक तो एसएससी फॉर्मेट में सारी की सारी पीडीएफ, इंग्लिश और हिंदी। इंग्लिश लैंग्वेज की अगर मैं बात करूंगा, जैसे 6 शिफ्ट में है, किसी भी शिफ्ट पे आप क्लिक करेंगे और शिफ्ट पे पहुंच जाएंगे। इंग्लिश लैंग्वेज में आपको एसएससी फॉर्मेट में पीडीएफ मिलेगी। सिमिलर पीडीएफ आपकी हिंदी फॉर्मेट में 6 की 6 शिफ्ट है। आप क्लिक करेंगे जिस भी शिफ्ट पे, उस शिफ्ट पे पहुंचेंगे, आप पेपर देख सकते हैं क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए, अपकमिंग एसएससी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी, अगले साल की तैयारी करेंगे उसके लिए भी। और ऐसे ही स्टेनोग्राफर ये 2021 की है, 2022 की है, सॉरी 2020 की। 2021 में तो पेपर नहीं हुआ था स्टेनोग्राफर का, तो स्टेनो 2020 की और उसके आसपास की जो भी एग्जाम है 2019 की भी शायद टेलीग्राम चैनल पर होनी चाहिए, वो पीडीएफ आप देख सकते हो। और ये मॉक फॉर्मेट में पीडीएफ भी हमने बनाई है, वो भी अवेलेबल मिल जाएंगे आपको। जैसे कि अगर मैं बात करूँ रीजनिंग की, हिंदी की, मॉक फॉर्म में पीडीएफ है, ठीक है। सारी की सारी पीडीएफ अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो, जैसे 18 की शिफ्ट 1 पे क्लिक करा, 18 की शिफ्ट 1 पे मैं आ गया, ठीक है। क्वेश्चंस होंगे, आंसर्स नहीं मिलेंगे आपको, ये प्रिंटेबल मॉक फॉर्मेट में है, और आंसर्स आपके क्या होंगे, इसके लास्ट में होंगे, ठीक है। तो इससे आप अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप ये चेक कर सकते हैं आपका रीजनिंग का लेवल कैसा चल रहा है। ये आपकी हिंदी में पीडीएफ मिल जाएगी, ऐसे आपको क्या मिल जाएगी, इसकी इंग्लिश में पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। क्लिक करोगे, रीजनिंग का, इंग्लिश का पेपर आपको पूरा का पूरा खुल के अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। जीके की अगर मैं बात करूँ, विद ऑप्शन पीडीएफ चाहिए मॉक फॉर्मेट में, तो ये वाली अवेलेबल है टेलीग्राम चैनल पर, आप ये वाली पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इंग्लिश में और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। उसके बाद अगर आप कहेंगे कि वन लाइनर फॉर्मेट में चाहिए जीके की पीडीएफ, क्वेश्चन और सिर्फ आंसर हो, मिनिमम पेजेस में आप प्रिंट भी निकालना चाहें तो प्रिंट करके रीड कर पाएं, तो वो पीडीएफ भी अवेलेबल है। 2 पेजेस के अंदर 50 के 50 क्वेश्चन है। इस तरीके से बहुत इफेक्टिव पीडीएफ हमने बनाई है। ये सारी फ्री पीडीएफ मैं अभी तक आपको दिखा रहा हूँ, इनमें आपके लिए एक भी रुपया पे नहीं कर रहा है। इन सब पीडीएफ को एक्सेस करने के लिए बहुत मेहनत लगती है, बट आपके लिए फ्री है। टेलीग्राम चैनल पे जिस दिन एग्जाम हुआ था उसी दिन रात को डाल दी थी मैंने सारी की सारी पीडीएफ, ठीक है। तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इन पीडीएफ का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ, ठीक है, इंग्लिश सब्जेक्ट की भी पीडीएफ मिल जाएगी। एक शिफ्ट में 100 क्वेश्चन आते हैं इंग्लिश के। और जो पीडीएफ पेड कोर्स यूजर है, जो 199 का कोर्स होता है, जो एप्लीकेशन पे मिलता है, उनके लिए चैप्टर वाइज पीडीएफ भी, सीपीओ की तो सारी डाल ही दी थी, रीजनिंग की, इंग्लिश और जीके की प्रोवाइड कर दी गई है, वो आप डाउनलोड कर सकते हो। रीजनिंग की प्रोवाइड करने में 2 से 3 दिन आराम से लग सकते हैं अभी, क्योंकि एम्प्लॉय छुट्टी पे हैं, बीमार पड़े हुए हैं, ठीक है। और अभी मैंने टेलीग्राम चैनल पे एक वो भी डाला था कि इन लोगों को अगर आरबी पे एज ए टाइपिस्ट या काम करना हो तो वो फॉर्म फिल कर दें, तो वहाँ पे भी एंट्री आ रही है। तो हम कुछ 2-3 और लोगों को रिक्रूट करने की सोच रहे हैं, देखते हैं आगे कैसे चलेगा। अगर मैं बात करता हूँ, जैसे ये हमने बना दी पीडीएफ इंग्लिश की चैप्टर वाइज, तो आप देख सकते हैं स्टेनो में किस चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चन आए पर शिफ्ट। जैसे सिनोनिम्स के पर शिफ्ट 8 क्वेश्चन देखने को मिले, एंटोनिम के 6 क्वेश्चन देखने को मिले, इडियम्स के पर शिफ्ट 5 क्वेश्चन, एरर डिटेक्शन के पर शिफ्ट हमें 12 क्वेश्चन देखने को मिले, एरर करेक्शन के 9 क्वेश्चन देखने को मिले। कुछ यूनिक ग्रामर के क्वेश्चन थे, मैं वो भी दिखा रहा हूँ आपको। जैसे इस बार थोड़ा अलग पूछा, सीपीओ में भी ये पूछा गया था, इंडेफिनिट आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन था, ठीक है। इसमें स्टेनो में पूछा गया, बताओ इन चारों सेंटेंस में से कौन सा टेंस है जो फ्यूचर टेंस में है, ठीक है, कौन सा सेंटेंस ऐसे है, ठीक है। ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस पूछ लिया, 4 सेंटेंस देके, तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी अलग पूछे गए। तो ये सारी चीज़ें भी आपको चैप्टर वाइज पीडीएफ में अलग से दिख जाती हैं कि हाँ ये कुछ नया पूछा गया है, ठीक। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे वापस आता हूँ तो आप बाकी सेक्शंस क्या देख सकते हैं, किस किस सेक्शन से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए। बाकी पीडीएफ में तो आपको सारा मिल ही जाएगा। जिन्होंने 199 कोर्स रखा है, सीजीएल, सीएचएसएल, सीपीओ, एमटी, सबकी लेटेस्ट एग्जाम की पीडीएफ अवेलेबल है पिछले 2 साल तक की, वो सारे आप डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। इंग्लिश की भी रिपोर्टेड स्पीच के सारे क्वेश्चन, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट आपको प्रैक्टिस करना हो, पैरा जंपर्स, ये सारे मिल वहाँ पे
ये एक फॉर्मेट में बनाएंगे। ऐसे जीके की अगर मैं बात करूँ हिंदी में पीडीएफ, जैसे जीके का आपका एग्जामिनेशन हुआ था तो फिजिक्स के कितने क्वेश्चन पर शिफ्ट में आए, केमिस्ट्री के कितने, बायोलॉजी के कितने आए पर शिफ्ट में, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये सारे क्वेश्चन। जैसे पॉलिटी के मतलब टोटल 13 क्वेश्चन आए आपके, हिस्ट्री के टोटल आपके 42 क्वेश्चन आए, तो मैंने हिस्ट्री पे क्लिक किया तो हिस्ट्री के सारे क्वेश्चन आपको एक साथ दिख जाएंगे, ठीक है। प्रिंटेबल फॉर्मेट में पीडीएफ रहेगी। ऐसे ही आप इंग्लिश की एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर के सारे कुछ पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे फ्री भी दी है, शायद आर्ट एंड कल्चर की डाली थी, स्टेनोग्राफर की, तो वो देख सकते हैं। बाकी पीडीएफ कोर्स ले रखा हो तो आप सारी पीडीएफ कर पाएंगे, ठीक है। मेरा प्लान तो वैसे यही था फ्यूचर में कि सारी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे ही डलनी चाहिए, बट लॉन्च कर दिया 199 वाला कोर्स, तो अब मैं फंस चुका हूँ कि मैं फ्री में नहीं दे सकता। बाकी लोग जो पेड एस्पिरेंट्स हैं फिर उन्हें दुख होता है, तो इसलिए बाकी चलो आगे बढ़ते हैं, क्योंकि पीडीएफ में जितनी मेहनत लगती है कोर्स भेजने में कुछ फ़ायदा नहीं है। 199 वाला इट शुड बी फ्री, मुझे ऐसा लगता है, बट कोई नहीं, अब तो स्टार्ट कर दिया तो बात का बाद में देखेंगे। अगर मैं बात करता हूँ जो एनालिसिस है उसके अंदर हमारे पास 2600 कुछ लोगों ने पार्टिसिपेट किया, उसमें से कुछ फेक एंट्रीज, डुप्लीकेट एंट्रीज को हटाया गया, तो मैं एनालिसिस प्रेजेंट कर रहा हूँ आपके सामने। फॉर्म भरा था 5,26,000 लोगों ने, और जो एग्जाम में अपेयर हुए वो हमारे पास हुए 1.83 लाख एस्पिरेंट्स, ठीक है। तो काफ़ी कम रेशियो रहा, 34% के आसपास लोगों ने एग्जाम दिया। वैकेंसीज की बात करूँ, ऑफिशियली वैकेंसी नहीं आई है, लेकिन डीओपीटी का जो ऑर्डर था उसमें स्टेनो की 2143 वैकेंसीज बताई गई हैं, ठीक है। ऐसी एसएससी सीजीएल की भी हमें पहले इससे पता चली थी कि 20,814 वैकेंसीज है, लेकिन अभी बढ़ रही है एसएससी सीजीएल की वैकेंसीज, तो इससे कहीं ज़्यादा हो सकती हैं। 37,000 होंगी नहीं होंगी वो मैं नहीं कह सकता श्योरिटी के साथ, बट हाँ वैकेंसीज तो बढ़ रही हैं, तो हो सकता है 25,000 30,000 जितनी भी होंगी देखा जाएगा सीजीएल की। ऐसे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे एसएससी जीडी की जो पहले वैकेंसी थी 24,605 वो थी, लेकिन आज ही नोटिस आया जो मैंने सुबह बताया था कि ये डबल हो गई वैकेंसी, 45,284 हो गई। तो इसी जो डीओपीटी की साइट पे जो नोटिस था, जो डीओपीटी का ऑर्डर हमें मिला था, इसके अंदर एसएससी सीपीओ की 4300 थी, 4300 ही निकल के आई वैकेंसी। स्टेनो की 2143 लिखी हुई है, तो 2143 तो मेरे हिसाब से मिनिमम होंगी ही होंगी। हो सकता है ये भी इंक्रीज होकर 3,000, 3,500 या 2,500 कुछ बन जाए। तो जो भी मैं एनालिसिस कर रहा हूँ ये 2,000 प्लस वैकेंसी, मतलब लगभग 2,200 वैकेंसीज के आसपास समझ के एनालिसिस कर रहा हूँ, ठीक है। ऑफिशियल वैकेंसी जब आएंगे तो आपको अपडेट टेलीग्राम चैनल पे मिल ही जाता सबसे पहले। तो अब हम टॉपर्स के मार्क्स देखते हैं, जो जिन्होंने टॉप किया हमारे सर्वे में, जिसकी डेटा वेरीफाई हो पाया है, ठीक है। मार्क्स कैंडिडेट ऐसे भी थे जो 170 समथिंग कुछ स्कोर कर रहे थे, उनको डेटा वेरीफाई नहीं हुआ, तो वो मैंने नहीं डाला है। वेरीफाइड जो टॉपर है उनके स्कोर गए हैं 168.75। इन्होंने अपना नाम गुप्त रखने को कहा गया था, तो यहाँ पे हटा दिया गया इनका नाम, ठीक है। अनरिजर्व कैटेगरी से हैं। अगर मैं बात करता हूँ इनका शिफ्ट ये था, मैं रीजनिंग में 47.5, जीके में 28.75, इंग्लिश में इतना, और टोटल स्कोर बना इतना। आप देखेंगे यहाँ पे टॉप 10 रैंकर्स मैंने दिखा रखे हैं। अगर मैं एवरेज देखूँ, लोग रीजनिंग में एवरेज में 50 में से कितना कर रहे हैं स्टेनो की तैयार करने के लिए, जो टॉपर्स हैं उनकी बात है यहाँ पे, वो 46 कर रहे हैं, ठीक है, 50 नहीं कर रहे 50 में से, ठीक है। जीके में लोग 50 में से 30 प्लस 40 प्लस नहीं लेके आ रहे स्टेनो के अंदर, जो टॉप कर रहे हैं वो भी 26-27 नंबर ही लेके आ रहे हैं। तो आपके टारगेट्स रियलिस्टिक होने चाहिए, ठीक है। कोई कहे हमसे पढ़ो हम 40 प्लस रीजनिंग में दिलाएंगे 50 में से, वो झूठ बोल रहे हैं यार। टॉपर्स के नहीं आ रहे इतने नंबर, कहाँ से दिला रहे हो आप। एक आधे स्टूडेंट का आया तो उसकी मेहनत क्या है, वो कितने साल से यूपीएससी की तैयारी कर रहा है तो वो वहाँ तक पहुँच पाया, ठीक है। तो टारगेट अपने रियलिस्टिक रखें। इंग्लिश में लोगों ने अच्छा स्कोर किया, 87.91 एवरेज स्कोर है, और 89.91 अपने आप में एक अच्छा स्कोर है। और स्टेनोग्राफर एग्जामिनेशन में काफ़ी लोग वो भी होते हैं जो स्टेनोग्राफी जिन्हें जानते हैं, वो लोग दे रहे होते हैं। अच्छा, जो लोग मॉक टेस्ट की तरह दे रहे थे सीजीएल सीएचएसएल वाले, ठीक है, वो आगे जाके अपीयर नहीं होंगे। इसमें बहुत सारे जो अच्छे स्कोरर्स होंगे, जैसे स्टेनो में 150 नंबर ले आए, हो सकता है उनका सीजीएल में सिलेक्शन होता है, तो स्टेनोग्राफी की जो ही नहीं ना करें, या फिर आगे प्रोसेस में ना जाए, या फिर उन्हें स्टेनोग्राफी नहीं आती, मॉक टेस्ट की तरह देने चले गए। तो बहुत सारे अच्छे स्कोरर्स ऐसे भी होते हैं जो आगे छोड़ देंगे, ठीक है। तो कट ऑफ इस बार बहुत ज़्यादा नहीं जाने वाली, कट ऑफ हमारी स्टेनोग्राफर की काफ़ी कम जाएगी इस बार। मैं दिखाऊंगा आपको सारा डेटा। जो सर्वे में पार्टिसिपेशन किया उनको आप यहाँ पे इस चार्ट के थ्रू समझ सकते हैं। 17 नवंबर की शिफ्ट 1 में जो 396 एस्पिरेंट्स ने पार्टिसिपेट किया था, जिनमें से अगर मैं बात करूँ उनका रीजनिंग में एवरेज स्कोर इतना था, जीके में एवरेज स्कोर इतना, ठीक है, फिर इंग्लिश में एवरेज स्कोर इतना, और टोटल एवरेज स्कोर इतना बन रहा था। और अगर मैं बात करूँ कैंडिडेट जिन्होंने सर्वे में पार्टिसिपेट किया था वो 426 थे। ऐसे ही अगर मैं बात करता हूँ, इन्हें अभी ये चार्ट के माध्यम से समझना चाहो तो आप ऐसे समझ सकते हो, वरना टेबल की फॉर्मेट में समझना है तो टेबल की फॉर्मेट में, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट जिनके डेटा पे मैं काम कर रहा हूँ ये 2544 हैं, और इसमें अगर मैं टोटल स्कोर की बात करूँ आउट ऑफ 200 है ये, तो आप देखेंगे यहाँ पे 17 नवंबर की शिफ्ट 1 में 125.7, ठीक है, 17 नवंबर शिफ्ट 2 में 127.43, और ऐसे हमारे पास लोगों ने स्कोर किया है। अगर मैं एव देखो सारा स्कोर मेरा 125.7 से लेके 127.43, मतलब जो गैप है वो सिर्फ 2 नंबर का भी गैप पूरा नहीं बन रहा। तो सारी शिफ्ट्स का लेवल मेंटेन्ड है। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि नॉर्मलाइजेशन में इस बार ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। पता चलेगा 2-3 नंबर ही नॉर्मलाइजेशन में एवरेज में बढ़ रहे हैं,
मैक्सिमम जो चेंज आ सकता है नॉर्मलाइजेशन में वो 5 नंबर का आ सकता है, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि चेंज आएगा नॉर्मलाइजेशन में। बहुत बैलेंस पेपर है, और मैं जब से एसएससी ने एनालिसिस बंद करवाया है ना कि यूट्यूब पे कोई डालेगा नहीं क्या क्वेश्चन आया क्या कुछ आया, तब से ये चीज़ें बहुत बैलेंस्ड पेपर आने लग गए, और बहुत बैलेंस्ड ही लोगों का स्कोर रहता है टीयर में, सारी शिफ्ट का लेवल सेम मेंटेन रहता है। पहले क्या होता था कि एनालिसिस करा दिया, क्वेश्चन करा दिए, पहले शिफ्ट के सारे क्वेश्चन जिसे मिल गए, अगली शिफ्ट में सेम टाइप के रिपीट हुए, तो वो आगे की शिफ्ट ईजी होती चली जाती थी अपने आप ही, जबकि लेवल सेम रहता था। तो वो चीज़ बहुत अच्छी हुई एनालिसिस बंद होने के लिए, हम तो कब से कह रहे थे, और फाइनली ये हुआ तो अच्छा है कि क्वेश्चंस नहीं कराए जाएं पेपर के साथ साथ। अगर हार्डेस्ट टू इजीएस्ट शिफ्ट हम देखेंगे तो ये है, लेकिन ऑल दो मैं यहाँ पे कोई हार्ड शिफ्ट कोई इजी शिफ्ट नहीं कह सकता, दो का गैप बहुत ही कम है। हो सकता है कि ये जो हमें सबसे हार्डेस्ट दिख रही है, ये 17 नंबर की शिफ्ट बनी, सबसे इजीएस्ट बन जाए जब आंसर किया है, ठीक, मतलब नॉर्मलाइज मार्क्स है, क्योंकि 2 नंबर के गैप है ना यार, कहीं भी आगे पीछे हो सकता है। तो मैं यहाँ पे ये भी नहीं लिख रहा प्लस इसमें इतने नंबर बढ़ेंगे, इसमें इतने नंबर बढ़ेंगे, +2 बढ़ेंगे, +1 बढ़ेगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। प्लस माइनस, मैंने कहा ना +-3 लेके चलो या 3-4 लेके चलो, इतना ही लगभग आपको नॉर्मलाइजेशन के बाद मार्क्स चेंज होगा। तो जो अभी आपका रो स्कोर है वही नॉर्मलाइज स्कोर मान के भी आप चाहें तो चल सकते हैं। कैटेगरी वाइज अगर आप देखना चाहें कि शिफ्ट में कितने लोगों का एवरेज स्कोर जा रहा है, हमारे समझ में पार्टिसिपेशन कैसा रहा है, तो वो आप इस चार्ट टेबल से देख सकते हैं पूरा का पूरा। मैं आगे चलता हूँ, अब इस पर ज़्यादा रुकेंगे नहीं क्योंकि ये डेटा है सिर्फ। अगर मैं बात करता हूँ हमारे सर्वे में जैसे 2544 लोगों ने पार्टिसिपेट किया, तो उसमें लोग कितना कितना स्कोर कर रहे हैं। जैसे हमारे सर्वे में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अगर मैं टोटल सारी शिफ्ट्स का इंक्लूड करके बताऊँ, 80 से ज़्यादा स्कोर करने वाले 2512 कैंडिडेट्स, 90 से ज़्यादा स्कोर करने वाले 2479, 100 से ज़्यादा स्कोर करने वाले 2374, 110 से ज़्यादा स्कोर करने वाले 219 और 2191, और इस तरीके से हमारे पास सारा का सारा डेटा है। तो अगर मैं बात करता हूँ अभी 145 से ज़्यादा स्कोर करने वाले कितने कैंडिडेट्स हैं सर्वे में, सिर्फ 244। 140 से ज़्यादा स्कोर करने वाले कितने हैं, 501, और 130 से ज़्यादा स्कोर करने वाले कैंडिडेट्स हमारे सर्वे में हैं 1218। ठीक है, ये बहुत थोड़े डेटा की हम बात कर रहे हैं 2500 में से, और हमारे सर्वे में वही लोग पार्टिसिपेट करते हैं जो बहुत अच्छा स्कोर कर रहे होते हैं, अच्छे से तैयारी करके जा रहे होते हैं। ठीक है, क्योंकि सारे टॉपर्स हमारे सर्वे में पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ कई बार ऐसा हुआ है कि हमारे सर्वे के जो टॉपर है फाइनल एक्चुअल टॉपर्स भी वही बने हैं। ठीक है, सीजीएल 20, सीजीएल 2019, सीजीएल 20 के जब भी मैंने एनालिसिस किए, जो टॉपर्स हमारे सर्वे में रहते थे वही फाइनल टॉपर्स निकल के आते थे। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे तो यहाँ पे सीजीएल 20 एसएससी 2018 की अगर मैं बात करूँ, टीयर 1 में देखो, हमारे सीजीएल 2018 में टीयर 1 के टाइम पे हमारे पास इतनी वैकेंसीज थी, जो कैंडिडेट्स टीयर 1 को क्वालिफाई कर रहे थे वो इतने थे। ठीक है, 2 कट ऑफ आती है टीयर 1 के बाद, एक ग्रेड सी के लिए और एक ग्रेड डी के लिए। अभी ग्रेड सी की कितनी वैकेंसी होंगी, ग्रेड डी की वैकेंसी कितनी होंगी, इसके बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, तो अभी हम उसके बारे में उस डिटेल में नहीं जा सकते। बट अगर आप यहाँ पे देखें मेरे पास, जो कि मैक्सिमम कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो ग्रेड डी की कट ऑफ को क्लियर, जो ग्रेड सी की कट ऑफ को क्लियर कर रहे होते हैं, वो ग्रेड डी की कट ऑफ को भी क्लियर कर रहे होते हैं। इनमें एज का डिफरेंस होता है बेसिकली अप्लाई करते टाइम, कि ग्रेड सी के लिए आपको ज़्यादा एज तक अलाउ कर दिया जाता है। ठीक है, ग्रेड डी के लिए एज शायद 27 है, ग्रेड डी के लिए शायद 27 है, और ग्रेड सी के लिए थोड़ी ज़्यादा है, वो एक बार वेरीफाई करेंगे। बट अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, तो ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स होते हैं जो ग्रेड सी की कट ऑफ को क्लियर कर रहे होते हैं, इनमें बहुत बड़ा प्रोपोर्शन ग्रेड डी की कट ऑफ को भी क्लियर कर रहा होता है, क्योंकि ग्रेड डी की कट ऑफ क्या जाती है, कम जाती है। तो अगर मैं टोटल कैंडिडेट्स की बात करूँ, ये 12,893 ही हैं। ठीक है, और इसमें ग्रेड सी में इतने थे, तो थोड़ा सा अगर मैं बढ़ा दूँ इसे 12,093, मतलब ये मान के चलो 15,000 कुछ टोटल कैंडिडेट्स होंगे ग्रेड सी और ग्रेड डी के मिला के, जो क्वालिफाई करे होंगे टीयर 1 एग्जामिनेशन को 2018 में। तो लगभग जो कैंडिडेट्स हैं, अगर ग्रेड डी वाला ही देखता हूँ खाली मैं, ग्रेड डी की वैकेंसी जो ग्रेड डी के कैंडिडेट्स क्वालिफाई करे, तो ये 13 गुना है ओवरऑल। ये 13 से 20 गुना के आसपास कैंडिडेट्स लेते रहते हैं, ये चेंज करते रहते हैं अपने हिसाब से। ठीक है, ये 2018 का था डेटा। 2018 में फॉर्म भरने वाले 4.3 लाख एस्पिरेंट्स थे, लेकिन अब एग्जाम में जो अपीयर हुए थे वो 1.85 लाख एस्पिरेंट्स अपीयर हुए थे, जैसे कि 2022 में हुए हैं इस बार। ठीक है, तो अटेंडेंस बराबर है 2018 और 2022 की। और अगर वैकेंसीज की बात करूँ 2018 की, तो हमारे पास 2018 में जो वैकेंसीज थी, यहाँ पे वैकेंसीज नहीं डाली क्या, वैकेंसीज 1400 अच्छा ये डाली हुई है ना, 1464 वैकेंसीज थी, इस बार इससे भी ज़्यादा वैकेंसीज है। और अगर मैं फाइनल कट ऑफ की बात करूँ ना 2018 की, आप देखेंगे ओबीसी, यूआर, एससी एसटी कैटेगरी की कट ऑफ कितनी है, वैकेंसीज के ऊपर कट ऑफ बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। ठीक है, इस बार वैकेंसी ज़्यादा है तो कट ऑफ गिरेगी अच्छे तरीके से। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे हमारे पास ये 2018 का हो गया। उसके बाद 2020 का डेटा अगर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, तो वैकेंसीज थी हमारे पास ग्रेड डी की 757, ग्रेड सी की थी 85। ये टीयर 1 के टाइम पे, टीयर फाइनल जो वैकेंसीज थी हमारी वो थोड़ी सी और कम हो गई थी लास्ट में जाते जाते। और कैंडिडेट्स आप देखेंगे कितने क्वालिफाई करें, ग्रेड डी के लिए 13,445, और ग्रेड सी के लिए आपके पास 3608 कैंडिडेट्स ये क्वालिफाई करे थे स्टेनो 2020 में। तो अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं 18 टाइम्स के आसपास कैंडिडेट्स ऐसे थे जो वैकेंसी के क्वालिफाई करा दिए गए थे, अगर ग्रेड डी के हिसाब से मैं कंपेयर करता हूँ। ठीक है,
तो वही चीज़ मैं इस बार भी ध्यान रखूँगा। स्टेनोग्राफर 2020 की टीयर 1 के अटेंडेंस की अगर हम बात करें तो हमारे पास ये 2020 के टीयर 1 की अटेंडेंस थी, मतलब 1.12 लाख अपीयर हुए थे 2020 में, तो वहाँ पे अटेंडेंस कम थी जो एग्ज़ाम को देने गए थे। अब 2020 की जो फाइनल कट ऑफ आई, ठीक है, टीयर 1 की मैंने कट ऑफ दिखाई, फाइनल कट ऑफ यहाँ पे है, तो फाइनल कट ऑफ में चेंज आता है। तो 2018 और 2020 की मैं दोबारा आपको कंपेयर करके दिखाता हूँ। 2018 में टीयर 1 की कट ऑफ ये थी, फाइनल कट ऑफ ये आई, ठीक है। तो जो कट ऑफ में चेंजेस दिखे आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं कि कितना कितने से मार्क्स से मेरी कट ऑफ बढ़ी ग्रेड डी पोस्ट के लिए। तो हमने देखा जो टीयर 1 की कट ऑफ थी उससे लगभग 10 नंबर ऊपर जो फाइनल कट ऑफ थी, जो फाइनल लास्ट कैंडिडेट था जिसका सिलेक्शन हुआ था, उससे 10 नंबर ऊपर गई थी, ठीक है। ऐसी ओबीसी कैटेगरी की 9 नंबर लगभग ऊपर गई थी, एससी कैटेगरी की लगभग 20 नंबर ऊपर गई थी, एसटी कैटेगरी की लगभग 9 नंबर ऊपर गई थी फाइनल कट ऑफ, ठीक है। 2018 में था। 2020 की बात करें तो ये चेंज काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। जो टीयर 1 की कट ऑफ थी वो ये थी, ठीक है, 2020 की फाइनल कट ऑफ जो गई मिनिमम टू गेट अ पोस्ट वो इतनी गई, और जो डिफरेंस रहा हमारे पास वो इतने मार्क्स का रहा। क्या ये चीज़ क्लियर है? तो टीयर 1 की कट ऑफ को मेयरली क्वालिफाई करना इट डजेंट मीन कि आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। मैंने 2020 का एनालिसिस किया था, बहुत एक्यूरेट एनालिसिस था टीयर 1 का, +-2 के अंदर सारी कट ऑफ जा रही थी यूआर और ओबीसी की हर शिफ्ट की। लेकिन ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कट ऑफ जो मैंने बताई थी उससे काफ़ी कम गई थी, तो बच्चे भड़क गए थे कि सर आपने इतनी ज़्यादा कट ऑफ बता दी, एक्चुअल कट ऑफ तो इतनी कम गई है। तो तब भी मैंने ये चीज़ बोली थी, भैया टीयर 1 की कट ऑफ पे बेसिस पे सिलेक्शन नहीं होता है, ठीक है। आप फाइनल जो कट ऑफ जाएगी ईडब्ल्यूएस की अच्छी जाएगी, ठीक है। और आपने देखा फाइनल कट ऑफ में बहुत ज़्यादा गैप, यहाँ पे 20-24 नंबर का था, यहाँ पे 60 नंबर का ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की टीयर 1 की कट ऑफ और फाइनल कट ऑफ में डिफरेंस आ गया। तो ये इस बार भी आपको देखने को मिल सकता है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए 2020 की कट ऑफ को मैं यहाँ पे आपको जो कट ऑफ बताऊंगा वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताऊंगा, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशन आ सकते हैं। ये आपको भी समझना पड़ेगा कि कोई भी एनालिसिस बहुत ज़्यादा परफेक्ट नहीं हो सकता, ठीक है। उसमें वेरिएशन आ सकते हैं, हम कुछ चीज़ें एज्यूम करके चल रहे होते हैं, उसी के बेसिस पे सारी चीज़ें चलती हैं। कोई भी चीज़ आगे पीछे हो सकती है, लोगों ने कितना स्कोर करा एक्चुअली में, सभी लोगों ने क्या, मतलब एसएससी कितने गुना कैंडिडेट्स को ले रहा है, वैकेंसी कितनी इंक्रीज या डिक्रीज, ये सारे फैक्टर्स हैं, वेरिएबल्स हैं जो अभी तक क्लियर नहीं है, ठीक है। तो ये एनालिसिस मैं कर तो रहा हूँ, बट इसे एक रफ आइडिया के लिए हमेशा लें, ठीक है। अगर मैं सारी चीज़ें अच्छे तरीके से लूँ, अपना 100% भी दूँ, तो भी एनालिसिस गलत होने के चांसेस हमेशा रहेंगे। और मैं क्या, कोई भी आदमी एनालिसिस करता है अगर, तो गलत होने के चांसेस हमेशा ही बने रहते हैं। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो हमारे पास वैकेंसी जो जितने लोग अपीयर हुए हैं इस बार, ऐसा टीयर 1 को देखते हुए मुझे लग रहा है कि 25,000 के आसपास कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो टीयर 1 क्वालिफाई करेंगे। अगर इतनी वैकेंसी आई हमारे पास तो अप्रॉक्सीमेटली 7 लोग अगर पेपर दे रहे हैं तो 7 में से एक बंदा टीयर 1 को क्वालिफाई करेगा। और जो लोग टीयर 1 क्वालिफाई करते हैं उनमें से काफ़ी अच्छे चांसेस रहेंगे फाइनल सिलेक्शन के भी, क्यों, अगर आपको स्टेनो आती होगी, ठीक है। अगर मैं कट ऑफ की बात करूं तो मेरे हिसाब से जो कट ऑफ लगता है कि जा सकती है टीयर 1 की, ये टीयर 1 की कट ऑफ है, फाइनल कट ऑफ नहीं है। टीयर 1 की जो कट ऑफ होगी वो लगभग शिफ्ट वाइज आप देख लो, हमारे सर्वे में लोगों का एवरेज स्कोर इतना था कुछ, ठीक है। अगर मैं इसे हटा भी दूँ तो अनरिजर्व कैटेगरी की जो कट ऑफ जाएगी मेरे हिसाब से टीयर 1 की, वो 114-115 नंबर के आसपास ही जाएगी। पिछली बार 131 नंबर गई थी, इस बार 114-115 नंबर के आसपास कट ऑफ रहेगी, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी की वही 110 के आसपास जाएगी। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की आपकी 80 के आसपास जा सकती है, पिछले साल के हिसाब से कर रहा हूँ, बोल दो इतनी 80 नहीं जानी चाहिए, 100 तक भी जा सकती है, लेकिन मैटर नहीं करता। टीयर 1 की कट ऑफ में जो भी कुछ हो वो मैटर ही नहीं करेगा। फाइनल कट ऑफ जो मैं अभी बताऊंगा सेफ स्कोर, वो मैटर करेगा एक्चुअली में। तो ईडब्ल्यूएस की बस लिखी है यहाँ पे, इसमें बदलाव काफ़ी ज़्यादा आ सकता है। एससी की कट ऑफ जो आपकी 90 के आसपास रह सकती है, और एसटी कैटेगरी की 75 के आसपास टीयर 1 की कट ऑफ रह सकती है, ठीक है। मेयरली टीयर बाउंड्री पे कट ऑफ क्लियर करने से सिलेक्शन नहीं होगा, जैसे कि मैंने बताया 25,000 कैंडिडेट्स या 26,000 कैंडिडेट्स अगर टीयर 1 को क्वालिफाई करते हैं तो जॉब तो 2,000 लोगों को मिलेगी, या जितनी वैकेंसी होगी उतने लोगों को मिलेगी। तो जो मुझे लगता है फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है ऑन द बेसिस ऑफ दिस एनालिसिस ऑफ टीयर 1 आंसर की, वो ये हो सकती है, क्योंकि टीयर 1 के मार्क्स के बेसिस पे ही आपका फाइनल सिलेक्शन होना है। एक बहुत बड़ा रफ आइडिया मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, ठीक है। इसमें बहुत चेंजेस आएंगे टीयर 1 की जब कट ऑफ आ जाएगी, उसके बाद दोबारा एनालिसिस करेंगे तो चेंजेस दिखेंगे आपको। अभी फिलहाल के लिए अगर आप मुझसे पूछेंगे भैया कितने नंबर हों मेरे, कि मुझे डेफिनेटली मैं स्किल टेस्ट में लग जाऊँ, तो अगर आप इतना स्कोर कर पा रहे हैं तो मेरे हिसाब से आपके अच्छे चांसेस हैं, आप फाइनल सिलेक्शन तक पहुँच सकते हैं, ठीक है। शिफ्ट वाइज कैटेगरी वाइज मैंने लिख दिया, बाकी रफ आइडिया आप ले लो, फाइनल कट ऑफ लगभग ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज है 26 नवंबर, ठीक है। तो देखते हैं आगे जाके क्या होता है, चीज़ें किस तरीके से चलती है। अगर आपका इससे स्कोर 5 से 8 नंबर कम भी है और आपको स्टेनो वगैरह आती है तो डेफिनेटली आप उसकी प्रैक्टिस करते रहें, सिलेक्शन के चांसेस तब भी बन सकते हैं,
क्यों? क्योंकि वैकेंसी मैंने कहा 2000 के आसपास, ठीक है। हो सकता है 2000 के आसपास वैकेंसी हो, तब भी कट ऑफ हमारी 5 नंबर कम चली जाए इससे, जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। हो सकता है वैकेंसी हमारी इंक्रीज होकर 3000 हो जाए, तो हो सकता है 60 नंबर कम पे भी आपके सिलेक्शन के चांसेस बन जाए, ठीक है। वैकेंसी 4000 हो गई, डबल हो गई, तो फिर तो और भी कम पे बन सकते हैं। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो वेरिएबल हैं, जो चेंज हो सकते हैं। इस बार वैकेंसी हमें हर जगह अच्छी मिल रही है, तो हो सकता है स्टेनोग्राफर में भी 2000 कुछ कह रहे हो, ये बढ़ जाए काफ़ी, तो चीज़ें बदल जाएंगी वहीं की वहीं, ठीक है। तो आप रिस्क नहीं ले सकते, आप मेरे कहने पे या किसी और के कहने पे रिस्क नहीं ले सकते। आप जो भी डिसीजन लेंगे वो आपका खुद का होगा, ठीक है। यू विल बी अकाउंटेबल फॉर योर डिसीजन, नॉट मी, नॉट एवरीवन, नॉट एनीवन एल्स, ठीक है। तो अच्छे तरीके से अपना जो भी है, जो मुझे लगा मैंने आपको सारी की सारी चीज़ें बताई, अपना टाइम लगाया, मेहनत करी इसमें। आई होप ये आपको एनालिसिस पसंद आया होगा। बाकी टेलीग्राम चैनल पर सारी पीडीएफ डाली गई हैं, आप अगले अपकमिंग एसएससी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो यूज कर सकते हैं। आप एसएससी स्टेनोग्राफर 2023 एग्जामिनेशन को प्रिपेयर करेंगे तो उसके लिए इन पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। अभी से स्टेनोग्राफी सीख लो 2023 के लिए, अगर आपको अपीयर होना है। देखो वैकेंसी तो एसएससी की हर साल आती हैं, तो अगले साल भी आएंगे, उससे अगले साल भी आएंगे, और 2023 में भी मुझे लगता है कि अच्छी वैकेंसीज हमें देखने को मिलेगी सभी डिपार्टमेंट्स के अंदर। उसके 2024 के बाद से फिर वैकेंसीज कम हो जाएंगी। अगर मैं बात करूँ कुछ क्रैश कोर्सेज, जैसे जीके में कुछ चार सेक्शन के क्रैश कोर्सेज ऑलरेडी अपलोड कर दिए गए हैं, वो आप देख सकते हैं। अपकमिंग एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए मैथ्स में क्रैश कोर्सेज काफ़ी चैप्टर्स के अवेलेबल हैं, ठीक है। मैथ्स में सीजीएल 2021 की टीयर चैप्टर वाइज पीडीएफ कर रखी है। इंग्लिश का भी ग्रामर का क्रैश कोर्स अपलोड हो गया है, वोकैबुलरी की काफ़ी वीडियोज अपलोडेड है। तो अपकमिंग एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए फ्री सोर्सेज यूज कर सकते हैं। बाकी आरबी एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे तो आपको कंप्लीट प्रिपरेशन बैचेस मिल जाएंगे, जिससे आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही बेयर मिनिमम प्राइस में सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है, ठीक है। आप किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ने जाते हो, उसके लिए मिनिमम प्राइस में आपको कोर्स मिल जाएगा विद पीडीएफ सारी चीज़ें। और अगर आप कंप्लीट तैयारी करना चाहते हो तो और ज़्यादा डिस्काउंट के साथ आपको सारे कोर्सेज मिल जाएंगे, ठीक है। आई डोंट थिंक इस प्राइस में क्वालिटी कंटेंट अभी मार्केट में कहीं भी अवेलेबल है। ज़्यादातर टीचर्स वो हैं जो ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं, जो एग्जाम में बहुत अच्छा पहले से परफॉर्म कर चुके हैं, तो उन्हें पता है एग्जैक्ट एग्जाम में क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, किस तरीके से आपको ट्रेन करना है। तो वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट टू गिव यू द बेस्ट क्वालिटी कंटेंट। यू कैन ऑप्ट फॉर एनी ऑफ द कोर्स फॉर योर अपकमिंग एग्जामिनेशन इफ़ यू नीड, इफ़ यू फाइंड कि हाँ हमें ज़रूरत है, हमारी प्रिपरेशन अभी कम है, ठीक है। इफ़ यू डोंट, तो यूट्यूब वीडियो जो अवेलेबल है हमारे चैनल पे, बाकी चैनल्स पे आती रहती हैं, तो आप देखें, अपने हिसाब से अपने आप को एनालाइज करें और अपनी तैयारी अच्छे तरीके से करें। बाय बाय एवरीवन, टेक केयर, हैव अ नाइस डे एंड जय हिंद।